अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? नहीं। वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। हाय हाय हाय, क्या सॉन्ग बनाया आपके भाई ने। What? Bro, what are you talking about, man? तो कैसे हैं आप लोग? तो भाई आज जो है ना, आज है जुम्मा, ठीक है। और आज का डे इस तरह है कि थोड़े काम शाम है ज़रा। ये देखें पिजन्स जो है ना, ये आया, ठीक है, ये लेकर आया। और इन तोते भी अंदर ही हैं, तो वो जो है ना हमने सेपरेट करना है। तो अभी काम जो है ना दरहम बरहम हुआ हुआ। तो बाकी देखते हैं, अभी हम जाएंगे केज लेने, ठीक है। पहले तो जुम्मा पढ़ेंगे, जुम्मा पढ़ के जो है वो केज लेने जाएंगे खुरम भाई की तरफ। और फिर वहाँ, क्योंकि वहाँ से उतारना, उतार के फिर यहाँ पे लेकर आना, यहाँ पे आके फिटिंग करनी है। तो चल सो चल है। बाकी आपके भाई का जो है वो सेशन जो है वो कंप्लीट हो गया है, 3rd ईयर मेडिकल का, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी पेपर्स होने हैं फाइनल, ठीक है। उसके बाद 3rd ईयर कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह। उसके बाद आगे जो है ना वो 2 साल पढ़े हुए हैं, वो करने हैं। उसके बाद इंशाल्लाह डिग्री मिल जाएगी आपको भाई की, डॉक्टर की। और बस चलते हैं, जल्दी से नहाते हैं, फ्रेश होते हैं, जुम्मा पढ़ते हैं। उसके बाद फिर जाके जो है ना वो केज का जो है ना वो काम शाम करते हैं। देखते हैं, बिल्डर को पिक करना पड़ेगा। हाँ चल। अच्छा तो भाई अभी जो है ना मैंने क्या कहते हैं, शर्ट ऐसे उतार दिया, मैंने ना शर्ट ऐसे उतार दिया। और अभी भाई जो है ना गाड़ी लेके गए हैं वेल्डर के पास। मैं यहाँ से पैदल वेल्डर के पास जा रहा हूँ, भाई मेरा वेट कर रहे हैं। पिंजरा वगैरह उठाना तो गंदी हो जाएगी, मैंने कहा कपड़े ना ही चेंज करूँ, आके ही एक ही दफ़ा चेंज करूँगा। तो अभी ये रोड भी जो है ना वो सारी गली जो है ना बन रही है अंदर, और इतना पाँव जो है ना वो गंदे शंदे हो जाते हैं सारे, बुरा हाल हुआ गली का। तकरीबन ये मेरा ख्याल है 1.5 हफ्ता हो गया, अब तक गली नहीं बनी है। चलो भाई, गाड़ी जो है वो मुझे मिल गई है, मैं चलाऊँगा गाड़ी, ठीक है। सुनो आया मैं ड्राइवर, स्टार्ट करते हैं। ये सामान आ गया वेल्डिंग का सारा। A few moments later. लो भाईजान लोकेशन पे आ गए, ठीक है। पिंजरा वगैरह देखें, ठीक है। बस इसको काटेंगे और बस उसको वैन में इसको लोड करेंगे। अच्छा खैर, अभी जो है ना पिंजरे वगैरह जो है ना वो उतरने स्टार्ट हैं, टोटा टोटा करके जो है ना वो अलहदा कर रहे हैं सारे पिंजरों को। तो अभी ये फाइबर के ऊपर जो छत है ये उतारी है। उसके बाद जो है ये छोटा सा पिंजरा ये अंदर पड़ा हुआ था, और ये पीस उतारा है, बाकी अभी लगे हुए हैं। वहाँ भी जो है अभी पिकअप लेने गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे नासिर अंकल साहब कटिंग वगैरह कर रहे हैं, ठीक है। उसको आधा आधा, क्योंकि पिकअप में पूरा साइज़ तो आएगा नहीं, तो इसलिए अब आधा आधा कर रहे हैं उसको। बाकी वहाँ से सारा पिंजरा लैदा कर रही है, वो जो है पिंजरा लैदा हुआ पड़ा वैसे उधर रखा हुआ। लो भाई पिकअप वगैरह आ गई है, और अब जो है पिंजरे को लोड करते हैं सारे, ठीक है। और निकलते हैं घर की तरफ। आगे भी बड़े जो है ना वो बड़े सारे काम पड़े हुए पेंडिंग, वो करने हैं। वो देखें कबूतर के अंडे देखें, वो पड़े हुए हैं, जो कबूतर घर पड़े हैं। वो भी पड़ा है, वो देखिए वो भी पड़ा हुआ है अंडा। चलो उठाओ यार, इसको लेके चलो, इसको भी पिकअप में रखो। अच्छा खैर, पिंजरा जो है ना वो हमने कर लिया है खाली, ठीक है। अब निकलते हैं घर, सारा सामान जो है वो लोड हो चुका है। मुझे लगा भाई ने जो है ना वो गाड़ी जो है वो फुल धूप में जो है वो खड़ी की हुई है, लेकिन खैर हमारी फरारी शहजादी भाई इसको छाँव में खड़ी करते हैं, इसके बड़े नखरे हम उठाते हैं। मेरा प्यारा सा बच्चा, मेरा प्यारा सा।
हैं, तंग नहीं करती मुझे। उन्हें 2 मिनट लगा सुने यार। चलो भाई घर आ गए हैं फाइनली, ठीक है। और सामान वगैरह जो है वो निकाल रहे हैं सारा। अच्छा खैर फ्रेश वगैरह हुए हैं, ठीक है। और बच्चे वगैरह जो है ना वो आए हुए, उनको पढ़ा रहा हूँ मैं सारों को। अच्छा खैर बच्चों को जो है ना वो अभी पढ़ा के जो मैं फ्री हुआ हूँ, और जो मौसम जो हुआ है ना वो है कमाल किस्म का, देख सकते हैं आप। हवा वगैरह जो है ना वो चल रही है। और बस अब सीन ये है कि मैंने जो है ना इसको चूज़ों को जो है ना वो मैंने करना है इस पिंजरे में शिफ्ट, ठीक है। अभी मैंने तार वगैरह लगाई है इसको, यहाँ पे वो गैप था तो वो फिल किया मैंने तार से। और अब चूज़ों को जो है ना वो करेंगे इसके अंदर शिफ्ट, सर्दी या ठंड ना लगे उनको। आप लोग हवा देखें कितनी कमाल चल रही है, बहुत कमाल का मौसम हुआ हुआ इस टाइम। ईसा अस्सलाम वालेकुम। हनी सिंह बने हुए आप यार। बारिश देखें स्टार्ट हो गई। और हसन भाई कहाँ जा रहे हैं? चलो अच्छा बारिश जो है ना वो स्टार्ट हो गई है। और गाड़ी जो है ना, गाड़ी बाहर जो है ना मेरी शरारती गाड़ी बाहर खड़ी हुई है, तो उसको अंदर कर, गीली हो रही होगी वो देखे, गीली हो रही है बारिश के अंदर। हम संदे गाड़ी निकालते हैं अंदर से, ठीक है। और मैं गाड़ी को जो है ना वो अंदर शेड के नीचे ना इधर गराज में पार्क करता हूँ। ईसा जो है वो घर जा रहा है। ईसा बाय बाय, बाय बाय ईसा। अच्छा मैं गाड़ी जो है ना अंदर पार्क करता हूँ, ठीक है। भाई बारिश हो गई, मज़ा आ गया। अच्छा भाई मैं जो ना गाड़ी को अभी साफ़ कर लेता हूँ, क्योंकि फिर बाद में इसमें अभी दाग पड़ जाए ना, तो मैं पानी मार के ना इसको साफ़ कर लेता हूँ। अभी हल्की फुल्की मिट्टी आई है इसके ऊपर। बाकी मैं यहाँ पे ब्लॉग को एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर, तब के लिए अल्लाह हाफ़िज़।